अस्सलाम वालेकुम। मोहिनी की टोटके के साथ मैं हूँ मोनी अरशद। छोटे बच्चों को ठंड और सख्त सर्दी से बचाने के लिए नारी ज़बरदस्त टोटका। 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच पानी लिए मिलाकर रख लें। अगर बच्चे की उम्र 2 साल से कम है तो नीम गर्म करके शहद में पानी को 1 चम्मच सुबह दें और 1 चम्मच शाम दें। अगर बच्चे की उम्र 2 साल से ज़्यादा है तो उम्र के लिहाज से इन चम्मच को इक़्तिदार को ज़्यादा या कम किया जा सकता है। इस शहद मिले पानी के इस्तेमाल से बच्चे सेहतमंद और तंदुरुस्त रहेंगे और उनको नज़ला ज़ुकाम नहीं होगा।